Hello students, welcome to another informative video by Ravings Learning Campus on soft skill and its kinds. I am Ravi, your verbal ability and soft skill trainer. So today in this video, we will be discussing about soft skills and some of its kinds. If I say, what is a soft skill? What is soft skills? We know that for any kind of work to do, we require two kind of skills. One is technical skill and the other is soft skill. Technical skill is that skill that we learn over a period of time and we become skilled at it after so much of practice and learning over a period of time. And it is also necessary for doing a specific kind of work. For example, if you want to do a photography, okay, so you should be skilled at photography, okay. You have to do some courses, okay, and then only you can pursue your career in photography. Now, what are soft skills? Soft skills are those skills, those behavioral skills which are required to do our work or which is required to interact and communicate with people where we work and also to do our work in a more effective and efficient way. So, soft skills ki agar hum baat kare, as per the definition, are non-technical skills that describe how you work and interact with others. ये वो नॉन टेक्निकल स्किल्स हैं जिससे हमें पता चलता है कि हम कैसे दूसरे से व्यवहार करते हैं, हमारा बिहेवियर क्या है और हम उनके साथ कैसे एडजस्ट करते हैं कैसे अपने काम के समय. ऑल्सो इट पेव्स द वे फॉर अस टू डू आवर वर्क बेटर एंड इन एन एफिशिएंट एंड इफेक्टिव वे. ये हमारे काम को और आसान कर देता है, बेहतर बनाता है और हमें रिलेशनशिप बिल्ड करना भी सिखाता है. तो सॉफ्ट स्किल आजकल बहुत जरूरी है, चाहे आप किसी भी फील्ड में जाए, जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एमएनसीज हैं, बेसिकली दे आर लुकिंग फॉर सम सॉफ्ट स्किल्स इन द कैंडिडेट्स इन देयर रिज्यूमे. ओके, ऑल्सो इट शोज वन वे ऑफ कम्युनिकेशन एंड बिहेवियर विद अदर्स एट प्रोफेशनल एंड नॉन प्रोफेशनल प्लेस. इट ऑल्सो शोज और इलेबोरेट्स हाउ वी कम्युनिकेट और इंटरैक्ट विद पीपल एट आवर वर्क प्लेस, how we build relationship and how we retain it. It is very important for us to know people, to make them understand our point clearly, to communicate with them clearly, interact with them clearly, to make a relationship, and thus only we can achieve the organizational goals with all teamwork. So let's discuss it. What are the soft skills that, some of the soft skills that we are going to discuss in this video is communication skills, leadership skills, teamwork, adaptability, and conflict resolution. These are most sought after skills that any MNC or a company look for candidates profile, in a candidate's profile. Okay, and it is also very mandatory for these days that people should have, or the candidate should have, these kind of skills in order to make their career more progressive, dynamic, and grow. Okay. So what are these skills? If we talk about communication skills further, there are certain more skills like problem solving skills, critical thinking skills, time management skills, creative thinking and motivation. These we'll talk in the next video. As of now, we will talk about communication skills. What are communication skills? How effective our communication is? Skill means hum kitne kushal hain, kitne nipun hain communication mein. कम्युनिकेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि अपनी बातों को कहना, बट कि अपनी बातों को इस तरीके से कहना कि दूसरा वो चीज समझ जाए जो आप उसको समझाना चाहते हो, जो आप उसको कहना चाहते हो, आपकी बात का मिस इंटरप्रिटेशन ना हो. अगेन इट डिफाइंस दीज स्किल्स फोकस ऑन हाउ वन इंटरैक्ट विद अदर पीपल. हम कैसे लोगों के साथ इंटरैक्ट करते हैं, हम कैसे उनके साथ बातचीत करते हैं, कैसे उनके साथ व्यवहार बनाते हैं, ठीक है, ये इस पे भी फोकस करता है. दिस स्किल सर्व्स द पर्पस ऑफ डिलीवरिंग आइडियाज, शेयरिंग इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड हाउ टू गो अबाउट नेगोशिएशन. ये स्किल्स हमें ये भी बताता है कि हम अपने आइडियाज कैसे लोगों तक पहुंचाते हैं, अपने व्यूज कैसे उनके साथ शेयर करते हैं, हम कैसे नेगोशिएट करते हैं उनके साथ, कैसे इंटरैक्ट करते हैं, अगर हमारे क्लाइंट्स हैं तो हम उनको कैसे डील करते हैं. इट टीचेस अस द वे दैट can be very much effective when we deal with people, especially our clients.
So communication skill is another very, very important soft skill which one should learn over a period of time. Also, it includes public speaking, active listening, conflict resolution and negotiation. तो कम्युनिकेशन स्किल्स के चार पार्ट होते हैं. पहला पब्लिक स्पीकिंग. पब्लिक स्पीकिंग का मतलब होता है कि आप कोई प्रेजेंटेशन दे रहे हैं या किसी एक बहुत क्राउड को आप उनको आप एड्रेस कर रहे हैं, राइट? उनके सामने कुछ बोल रहे हैं. यू आर द स्पीकर एंड सो मेनी पीपल आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू. दे आर हियरिंग यू, दे आर वॉचिंग यू लाइव. सो इफ यू आर अ गुड कम्युनिकेटर, इफ यू आर अ गुड ओरेटर इन डीड, देन the people will clearly understand your message. They will have another next level is active listening. Active listening ka matlab kya hota hai? Hearing aur listening do cheeze hoti hain. Hearing ka matlab bas sunna aur sunke chhod dena. Listening ka matlab hota hai, active listening ka matlab hota hai ki aap sunna aur usme se apne liye wo cheeze sunna nikal lena jo hamare aage aane wale career ke liye hamare liye faydemand ho sakta hai. Agar maine kisi ko suna to usme mere kaam ki jo jo bhi baatein hongi वो मेरे दिमाग में बैठ जाएंगी. मैं उसको ध्यान से सुनूंगा, समझूंगा कि स्पीकर क्या कहना चाहता है. उसको हम एक्टिव लिसनिंग कहते हैं. नेक्स्ट इज कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन. अगर कोई वाद विवाद हो जाता है, कोई डिसएग्रीमेंट्स हो जाते हैं, डिस्प्यूट क्रिएट हो जाता है, उसको कैसे सुलझाएं, उसको कैसे हल किया जाए, उसका सोल्यूशन कैसे फाइंड आउट हो, ये भी हम कम्युनिकेशन स्किल्स के थ्रू ही पता कर सकते हैं. नेक्स्ट इज नेगोशिएशन. Now what is negotiation? Negotiation का मतलब है हम अपनी बात को negotiate करते हैं, किसी से मोल भाव करना, ताल मटोल करना. जैसे हम market में जाते हैं तो वहाँ हम fruit seller के साथ कभी negotiate करते हैं, कभी vegetable vendor के साथ negotiate करते हैं. तो अक्सर negotiation का मतलब ये होता है कि आप अपनी बात को कितने अच्छे तरीके से negotiate करते हैं. जब हम market में जाते हैं तो वहाँ पे भी हम बहुत तरह के negotiations करते हैं. अक्सर कस्टमर और क्लाइंट्स के बीच में काफ़ी नेगोशिएशंस होते हैं. जब हमारे कस्टमर्स हमारे साथ होते हैं, इंडस्ट्रीज की अगर हम बात करें, बड़े बड़े कंपनीज की बात करें, तो क्लाइंट्स के साथ भी कंपनियां बहुत नेगोशिएट करती हैं. क्लाइंट्स भी कस्टमर्स कंपनीज के साथ नेगोशिएट करते हैं और डील्स लेने की कोशिश करते हैं. तो नेगोशिएशन हम तभी कर सकते हैं अपने बातों को अच्छी तरीके से अगर हम रख सकें, उनको समझा सकें और कन्विंस कर सकें अपने पॉइंट पे. तो ये भी हम तभी कर पाएंगे अगर हमारी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है और बेहतर है, तभी इसका फायदा हम ले सकते हैं. तो ये सारी वो स्किल्स हैं जिससे हम अपने काम को आसान बना सकते हैं, जिससे हम अपने काम को और प्रोग्रेसिव और डायनेमिक बना सकते हैं और अपने करियर को एक स्पाइक पे ले जा सकते हैं. सो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ कम्युनिकेशन स्किल. नेक्स्ट वी हैव लीडरशिप स्किल्स. नाउ व्हाट इज लीडरशिप स्किल? लीडरशिप स्किल का मतलब वो होता है कि टू टेक इनिशिएटिव्स, आगे आकर खुद से काम करना और दूसरों के लिए एग्जाम्पल सेट करना, यही एक लीडर की पहचान है. तो दीज रिफ्लेक्ट वंस एबिलिटी टू टेक इनिशिएटिव एंड लीड बाय एग्जाम्पल. क्या मतलब हुआ कि आप अगर लीडरशिप स्किल्स आपको अच्छे से आता है, आप उसके अच्छे से आप दक्ष हैं, उसमें कुशल हैं लीडरशिप स्किल में, इसका मतलब यह है कि आप हर काम को करने की पहल करेंगे और लोगों के लिए एग्जाम्पल सेट करने की कोशिश करेंगे और लोग आपको फॉलो करते हैं. एक सच्चे लीडर की यही पहचान है कि वो लोगों को अपने पीछे लेकर चले और अपने किए हुए कामों पे उनको फॉलो करने के लिए इंस्पायर करे, मोटिवेट करे. इट मेक्स पीपल टू लीड अदर्स टू अ पर्टिकुलर टास्क. ये लोगों को एक पर्टिकुलर टास्क के लिए अग्री करता है, रेडी करता है. ठीक है, अगर आप में लीडरशिप क्वालिटी है, लोग आपको फॉलो करेंगे, आपकी चीजों को फॉलो करेंगे. जैसे बहुत सारे सेलिब्रिटीज या बिजनेसमैन, उन्होंने जो चीज़ों को एस्टैब्लिश किया है, उन्होंने जो मुकाम पाया अपनी लाइफ में, लोग वैसा बनना चाहते हैं, वैसा ही करना चाहते हैं. ठीक उसी तरीके से हमारे हर किसी के अपने अपने आइडल्स होते हैं और हम उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं. हमारे लीडर्स जो हैं, हमारे पॉलिटिशियंस हैं, हम उनको भी प्रेफर करते हैं और उनके जो अच्छे लीडर्स हैं उनकी तरह हम बनना चाहते हैं, उनको विचारों को हम अपने मन में रखना चाहते हैं और उनके प्रिंसिपल्स पे हम काम करना चाहते हैं. सो दैट इज व्हाट इज लीडरशिप स्किल. अगेन इट इज अ पार्ट ऑफ सॉफ्ट स्किल. इट डिफ्रेंशिएट इंडिविजुअल्स फ्रॉम अदर्स. क्या मतलब हुआ? इंडिविजुअल्स में एक दूसरे से ये आपको अलग करता है, भीड़ में आपको सबसे अलग रखेगा ये. क्यों? क्योंकि आपके अंदर लीडरशिप स्किल्स है तो आपको पता है कि चीजों को कैसे करना है और दूसरों को कैसे मोटिवेट और इंस्पायर करना है. एक सच्चे लीडर की पहचान यही होती है कि वो लोगों को मोटिवेट करे, अपने काम से इंस्पायर करे, वो किसी दूसरे के भरोसे ना बैठे.
he should not depend on others, okay, and he should not wait for other people to start the work. He should lead by the front. So again, it is a example of soft skill. Now the very next important and the most important thing is teamwork. Teamwork का क्या मतलब होता है? हम कहीं भी जाते हैं तो हमें टीम में काम, जैसे आपने स्पोर्ट्स देखा होगा, बहुत सारे स्पोर्ट्स होते हैं, क्रिकेट है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, हर जगह आपने देखा होगा कि टीम के साथ लोग खेलते हैं, एक टीम होती है। हमारे इंडियन क्रिकेट टीम है, हमारी हॉकी टीम है, कबड्डी टीम है, सारे प्लेयर्स टीम में खेलते हैं। तो टीम वर्क का मतलब क्या हुआ कि टीम वर्क में आपको सबको लेकर साथ में चलना है, सबको सपोर्ट करना है, सबको के साथ कोऑपरेट करना है और तब आपको लीड करना है, ठीक है। तो टीम वर्क में आप कितने कुशल हैं, कितने स्किल्ड हैं, ये इसी से पता चलता है अगर आपने टीम वर्क सीखा है। इट शोज द एबिलिटी टू वर्क इन अ टीम। द वेरी फर्स्ट स्टेटमेंट सेज द एबिलिटी टू वर्क इन अ टीम, whether you are capable of working with others or not, again it decides the quality of teamwork that you have. If you are not capable of working with other people, it means you are not a good team player. Okay, so in order to succeed, in order to achieve your organizational goals, we should be a very good team player. Okay, just like in the picture you can see these ladies are standing and the graph is going on with when they are holding the things together. Again, they are representing that we are a team and this is how the graph is going. So again, agar hum teamwork ki baat kare, it makes collective effort. Teamwork mein sirf hamara effort nahi hota hai, collective effort hota hai, sabka effort hota hai. Jitne members hote hain team ke, sab ek saath milke kaam karte hain towards a common goal. It is possible when one has the negotiating skills. और ये teamwork हमारा बहुत हद तक depend करता है कि हमारे पास negotiation है कि नहीं, negotiating skills है कि नहीं, क्या हम अपनी बात पर लोगों को convince कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। How good again हम आते हैं communication skill पे। So आप देख रहे होंगे कि communication skill हमारे लिए कितना important है और इसकी कितनी importance है, कितना crucial है हर काम के लिए। क्यों? क्योंकि नेगोशिएशन यहां पे भी फ्रेंड्स आ रहा है, नेगोशिएटिंग स्किल्स, और नेगोशिएशन स्किल इज अ पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन स्किल अगेन। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू बी वेरी मच इफेक्टिव एंड एफिशिएंट इन वॉट एवर वी डू। नेक्स्ट इज वर्किंग एज अ टीम इज नेसेसरी टू कंप्लीट एनी टास्क। डेफिनेटली, जैसे कहते हैं ना हिंदी में, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, अकेले हम कोई काम अचीव नहीं कर सकते, ठीक है, अकेले कोई एक प्लेयर पूरी टीम को नहीं जितवा सकता है, सबको कलेक्टिव एफर्ट करनी होती है। क्रिकेट में भी आपने देखा होगा, बैट्समैन अच्छा खेलता है, फील्डर अच्छा फील्डिंग करता है, बॉलर अच्छा बॉलिंग करता है, विकेट कीपर अच्छी विकेट कीपिंग करता है, और कैप्टन जो है वो सबको सुपरवाइज करता है, उसका अच्छा सुपरविजन होता है और पूरी प्लानिंग होती है अच्छी, तभी वो टीम जीतती है। अदरवाइज सिर्फ एक कैप्टन चाहे, उसके चाहने से टीम नहीं जीत सकती, राइट। सो दिस ऑल कम्स इन अ टीम वर्क एंड दीज आर द इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स दैट that is incorporated in the teamwork. Again, the next thing that we have is adaptability. Adaptability ke matlab kya hota hai ki dhal jana apne environment ke hisab se. Aap jis environment mein reh rahe hain, jahan pe aap kaam kar rahe hain, kya aap uske according kaam kar pa rahe hain? Aap uske according dhal rahe hain? Agar wahan time ki zyada requirement hai to aap kya zyada time de rahe hain? Agar aapka effort zyada lag raha hai to kya aap effort wahan kar rahe hain? अगर आपको लोगों के साथ कोऑपरेट करना पड़ रहा है तो क्या आप कोऑपरेट कर रहे हैं वहां पे? आर यू? जैसे पानी होता है, हम उसको जिस बर्तन में रखते हैं वो ऐसे ढल जाता है, एंड इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल फीचर। इट टेल्स अस, इट टीचेस अस दैट यू शुड बी नो अडैप्टेबल टू सिचुएशंस एंड सर्कमस्टेंसेस। सो अगेन, अडैप्टेबिलिटी इज वन स्किल व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर डायनेमिक ग्रोथ। इट मींस केपेबल ऑफ अडैप्टिंग टू वंस एनवायरमेंटल कंडीशंस। आप क्या सक्षम है अपने कंडीशंस, अपने सिचुएशंस के अकॉर्डिंग अडैप्ट होने के? अडैप्टेबल टीम्स आर ग्रेट एट क्रिएटिव थिंकिंग। जो टीम अडैप्टेबिलिटी को अडॉप्ट करता है वो क्रिएटिव थिंकिंग कर सकता है, कुछ नया सोच सकता है, रचनात्मक सोच रखिए, इनोवेटिव थिंकिंग, एंड इट इज ओनली पॉसिबल व्हेन यू आर अडैप्टेबल टू योर पर्टिकुलर एनवायरमेंट। दिस फर्दर हेल्प्स इन कंसिडरिंग डिफरेंट वेज ऑफ कंप्लीटिंग अ टास्क, thus making them more flexible and resilient. ये आगे इस तरीके से अगर हम adaptable रहते हैं तो हमारा task जो है वो एक अच्छे तरीके से complete हो सकता है
और हम रेजिलियंस होके काम करते हैं, मतलब मेहनत के साथ, जब तक काम हमारा पूरा नहीं होता है उसको छोड़ते नहीं है। क्यों? बिकॉज वी आर अडैप्टेबल टू सच काइंड ऑफ सिचुएशंस। हमें पता है कि उस सिचुएशन में कैसे एक्ट करना है, राइट कैसे अपने आप को कंट्रोल करना है। इमोशंस को भी कंट्रोल करना बहुत बड़ी बात है, हर कोई नहीं कर पाता है, तो अडैप्टेबल होना हमें बहुत जरूरी है। इट ऑल्सो इंश्योर्स सर्वाइवल एंड कंसिस्टेंसी फॉर मीटिंग फ्यूचर चैलेंजेस। सर्वाइवल के लिए कि क्या जिस फील्ड में आप हैं उसमें आप कितना सर्वाइव कर सकते हैं, कितने अपने आप को रिटेन कर सकते हैं, ठीक है, और क्या आप अपनी कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर रहे हैं। द नेचर ऑफ योर वर्क रिक्वायर्स कंसिस्टेंसी, सो आर यू एबल टू मेंटेन दैट कंसिस्टेंसी विद द वर्क? इफ यस, टू व्हाट एक्सटेंट? दिस ऑल कम्स अंडर द अडैप्टेबिलिटी स्किल, व्हिच इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल पार्ट ऑफ सॉफ्ट स्किल्स। सो अडैप्टेबिलिटी में हम ये भी जानते हैं कि हम डिफरेंट कंडीशंस में अपने आप को कैसे अडैप्ट कर सकते हैं। जैसे अगर हमें कोई प्रोजेक्ट मिलता है या कोई असाइनमेंट मिलता है ग्रुप एक्टिविटी के लिए, तो हम सबसे पहले अपने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं, उसको कैसे करना है, उसको करने का सही तरीका क्या है। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती तो हम अपने सीनियर से या अपने मैनेजर से जाके कंसल्ट करते हैं, एंड देन द एंटायर टीम स्टार्ट्स वर्किंग टुवर्ड्स अचीवमेंट और अकॉम्प्लिशमेंट ऑफ दैट कॉमन गोल। So, adaptability is another important aspect of soft skill. And next we have conflict resolution skill. This is very important part of soft skill. Conflict resolution. Conflict ka matlab hota hai yahan disagreements. Disputes that might arise in any organization. So, agar disputes ya disagreements arise hote hain, to kya aap nipun hai, kya aap saksham hai usko control karne mein, usko resolve karne mein. Ye bhi ek kala hai. And it is also a part of soft skill. It says it involves treating other person with respect and dignity. Agar koi insaan aapki baat nahi samajh raha hai ya nahi samajhna chahta hai, to aap thoda usse respect se baat kijiye, usko dignity dijiye. Make him understand that he is a very important person for you and for the organization, and he will definitely listen to you, or he will definitely start adapting himself according to the condition. और फिर हम धीरे धीरे उसको track पे ला सकते हैं, बात को संभाल सकते हैं. Acknowledging the person for discussing some important issues. अगर कोई आपके पास आ रहा है किसी important काम को discuss करने के लिए, किसी important issue को, तो हमें उसको acknowledge करना है, उसको ये बताना है कि it is very good that you came to me for this particular thing. हो सकता है कि इसकी वजह से मुझे भी कुछ सीखने को मिले. So thank you so much for coming to me, right? So again, we have to acknowledge the person. This is again a part of soft skill. Creating an environment for working together in harmony. हमें एक ऐसा environment create करना है कि हम harmony में, harmony का मतलब क्या होता है, मिलजुल कर एक साथ काम कर सकें, right? हम harmony में भाईचारे के साथ काम करते, कोई dispute ना हो, कोई disagreements ना हो हमारे बीच में. और ये तभी पॉसिबल है अगर हम कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन स्किल को अच्छी तरीके से क्या कर सकते हैं, मास्टर कर सकते हैं. टेकिंग इनिशिएटिव्स टू रिजॉल्व इश्यूज. जो भी इश्यूज हमारे होते हैं, जो भी कंपनी में डिस्प्यूट्स या डिसएग्रीमेंट्स होते हैं, उसमें हमें इनिशिएटिव लेना चाहिए किस चीज के लिए, उनको रिजॉल्व करने के लिए, टू ट्राई टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन एंड नॉट टू रन अवे फ्रॉम इट. ओके, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. सो वी शुड ऑलवेज बी अ वॉलंटियर इन अप्रोचिंग द सॉल्यूशन. And when some conflict arises, especially in some condition when there is a disagreement or in dispute between any kind of management hierarchy, like lower or middle, upper or middle, or any individual personal in organization. So we have to see how to resolve this conflict, how to make it on a right track, how to make them understand. Kabhi kabhi choti choti baatein bhi misunderstandings create kar deti hain. To hume isko dhyan dena hai aur isko सुलझाते हुए, इसको समझाते हुए, अच्छे से नेगोशिएट करते हुए, अच्छे से कम्युनिकेट करते हुए कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन को हमें लेकर आना है स्किल्स. ठीक है, ये स्किल बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे काम के लिए. ऑल राइट, एंड जो भी हमारी चीजें हैं, जो भी हम काम कर रहे हैं, चाहे वो कोई कंपनी हो या हम अपने घर पर भी अगर देखें, तो ये सारे स्किल्स हमें हर जगह मदद करते हैं. कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्किल का एक और फायदा मैं आपको बताऊं, वो ये है कि आप कहीं भी कभी भी लोगों के बीच नेगोशिएट कर सकते हैं, लोगों को आपस में एक दूसरे से डिसएग्री होने से बचा सकते हैं, उनको एक ट्रैक पे ला सकते हैं. ठीक है, दोनों की भावनाओं को सम्मान करते हुए अगर हम उनको इंपॉर्टेंस बता दें,
कि आपकी बात भी सही है और आपकी बात भी सही है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन. सो देयर माइट बी द पॉसिबिलिटी दैट दे कैन अग्री ऑन अ पर्टिकुलर पॉइंट. सो दीज आर द फाइव सॉफ्ट स्किल्स. These were the that were the in the first module of this series. Next module mein hum log discuss karenge another five skills. Till then, keep watching and make your learning simple and easy by subscribing to the Ravings Learning Campus. Thank you so much, students.